दोस्तों सबसे पहले आप लोग ये साउंड इफेक्ट सुनो और ये सुनो और ये भी सुनो। दोस्तों आपने जो ये सारे साउंड इफेक्ट सुना ना, आप लोग को पता है अभी के टाइम पर इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर आप लोग जो ब्लॉग वीडियो, फनी वीडियो, कॉमेडी वीडियो देखते हो ना, उन सारे वीडियो में ये सारे साउंड इफेक्ट यूज किया जाता है ताकि वो जो वीडियो होता है ना और ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाता है और जो वीडियो वायरल होता है, व्यूज आता है। ठीक है दोस्तों, आप लोग को मैं बता दूं, आप लोग जो ये जो साउंड इफेक्ट है ना, आप लोग डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज करते हो एंड आपके वीडियो में कॉपीराइट प्रॉब्लम वगैरह कुछ भी आ जाता है। ठीक है दोस्तों, मैं आप लोग को बता दूं, आप लोग ये सारे साउंड इफेक्ट को कहाँ से डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज करोगे ताकि लाइफ टाइम कभी भी ये कॉपीराइट वगैरह कुछ भी ना आए। ठीक है दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा आप लोग कहाँ से ये सारे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करोगे एंड दोस्तों अपने वीडियो में यूज करोगे ना दोस्तों, लाइफ टाइम कभी भी गारंटी के साथ बोल रहे हो आपके वीडियो में या आपके चैनल में कोई भी कॉपीराइट प्रॉब्लम वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप अपने मोबाइल फोन में गूगल या क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना एंड दोस्तों ओपन करने के बाद इधर ऊपर सर्च करना माई इंस्टेंट लिख के। ठीक है, इधर लिख देना माई इंस्टेंट लिख के जब सर्च करोगे ना, आपके सामने इधर एक वेबसाइट आ जाएगा। ठीक है, ऊपर जो वेबसाइट दिख रहा है ना माई इंस्टेंट, इस पर क्लिक कर लेना एंड दोस्तों क्लिक करने के बाद ऐसा एक पेज ओपन हो जाएगा। मैं आप लोग को इधर दिखा देता हूँ। इधर जो ये जो गोल गोल दिख रहा है ना, ये सारे साउंड इफेक्ट है। इधर मैं आप लोग को ये जो साउंड इफेक्ट सुना के दिखाता हूँ। कैसे सुनोगे, ये जो लाल बटन दिख रहा है ना, इस पर टच करना। आप लोग देख सकते हो दोस्तों, ये सारे साउंड इफेक्ट है। ठीक है, इधर कितना सारा साउंड इफेक्ट आ चुका है। ठीक है, एकदम नो कॉपीराइट है। आप लोग अगर आपके वीडियो में ये सारे साउंड इफेक्ट यूज करोगे ना, कभी भी कॉपीराइट वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं आप लोग को बता दूं ये साउंड इफेक्ट आप लोग कैसे डाउनलोड करोगे। ठीक है, अपने फ़ोन में दोस्तों डाउनलोड करने के लिए ये जो दिख रहा है ना, वर्ड में लिखा है फा, इस लिखा है ना, इस पर क्लिक कर लेना एंड दोस्तों जब आप लोग क्लिक करोगे ना, ऐसा एक इंटरफेस दिख जाएगा एंड दोस्तों डाउनलोड करने के लिए आपको इधर नीचे दिख रहा होगा डाउनलोड MP3 जो ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक कर लेना एंड दोस्तों जैसे क्लिक करोगे आप लोग जैसे ऊपर दिख रहा है फाइन डाउनलोडेड। ठीक है, इस पर मैं ओपन कर लेता हूँ, आप लोग को मैं दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, देख सकते हो ये डाउनलोड हो चुका है। मैं आप लोग को इधर फाइल में जाकर भी दिखा देता हूँ। ठीक है, मैं इधर अपने फ़ोन में फाइल को ओपन कर लिया एंड इधर ऑडियो पे क्लिक किया। आप लोग देख सकते हो ये जो साउंड इफेक्ट है इधर मेरे फ़ोन में साउंड इफेक्ट आ चुका है। ठीक है दोस्तों, ऐसे करके आप लोग अपने फ़ोन में साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके आप लोग अपने वीडियो में यूज़ करके वीडियो को अपलोड कर सकते हो। कोई भी कॉपीराइट प्रॉब्लम कुछ भी नहीं आएगा। ठीक है, ऐसे करके आप लोग यहाँ से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो एक लाइक कर देना।